अस्सलामुअलैकुम, माय नेम इज़ सुनैन और आप देख रहे हैं उन्हें गेमिंग चैनल। और आज जो है हम लोग बाइक रेस करने वाले हैं। इसका पार्ट 1 है और पार्ट 2 भी आने वाला है। पार्ट 1 देखें, चलो ये वाला गेम खेल के देखते हैं अब ये कैसा गेम है। अभी ये बाइक आई है, स्कूटी, और ये अब हम जो है इसमें खेलेंगे एरिया में ही। नेक्स्ट दबाते हैं, अभी ये इस वाले एरिया में खेलते हैं और ये प्लेयर दबाते हैं। अभी हम अब जो है मिड गेम स्टार्ट होने वाला है और ये अभी स्कूटी है और ये 20-24 की स्पीड में है। अभी जो है हम लोग स्पीड थोड़ी बढ़ाते हैं और ये स्पीड हमने बढ़ा दी। अब जो फुल स्पीड में चल रही है, अभी थोड़ी और स्पीड बढ़ाऊंगा इसकी मैं। और ये हमने देखे एस्केलेटर पे जो है ना हार्ड रख के रखा हुआ है, अभी हटा रहा नहीं हूँ मैं। और ये देखते हैं अब क्या होता है। और ये ठुक गई गाड़ी। अबे यार, दूसरा चांस मिलेगा, अभी दूसरे चांस पे देखते हैं क्या होता है। और ये अभी हम खेल रहे हैं ये, और अभी हम आगे जाते हैं। और ये शॉट और ये जो घूम रहे हैं ये कैटिन है। और ये क्या, ये जो है हम हार चुके हैं ये वाला गेम। फजूल गेम था, कोई मज़ा वज़ा नहीं आया मुझे तो। हट यहाँ से। अभी हम देखते हैं दूसरा गेम भी ट्राई करेंगे। अभी ये दूसरा गेम फिर ये आ रहा है, क्या फजूल गेम है यार ये। इससे अच्छा तो दूसरा गेम होता है कोई। ये देखें बस, ये आए जा रहा है, ये आए जा रहा है, बस इससे खेलते रहो, स्पीड बताते रहो, फिर आगे बात है। फजूल गेम, हटाओ इसको यार। चलो हटो बे। दूसरा कोई गेम हम लगा के देखते हैं, वो अगर अच्छा होगा तो फिर वो वाला खेलते हैं। वैसे कि मेरे पास एक और गेम है ये वाला, अभी देखते हैं। आइए अभी वाला लगा लिया, अब देखते हैं क्या होता है। ये गेम कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और पार्ट 2 आने वाला है, वो भी देखना नहीं भूलिएगा। अब जो है मज़े मज़े के पार्ट आते रहेंगे, दो दिन छोड़ के। और अब ये गेम खेलते रहिए, अब ये मेरा वादा है 2 दिन में और ज़रूर एक वीडियो आएगी। चलो स्टार्ट।